एक कस्टमर को हमारे पास एक लैपटॉप लेके आए थे लेनोवो का। उसमें प्रॉब्लम ये आ रही थी कि भैया स्पीड बहुत कमज़ोर आ रही है, तो क्या करें। स्पीड बहुत कम आ रही है तो क्या करें। तो हमने बोला कि एसएसडी लगवा लो। एसएसडी लगवाने के बाद स्पीड टनाटन हो जाएगी और एकदम लैपटॉप स्पीड हवाई जहाज जैसा चलने लग जाएगा। तो हमने लगा दी एक एसएसडी 256 जीबी की। लगाने के बाद साफ़ सफाई की, थोड़ी फूक वूक मारी इसमें और इसका फ़ैन वैन सब क्लीन कर दिया और लैपटॉप रब चेक चलने लग गया। अब हमको इसको पैक करके चेक करेंगे कि कैसा चल रहा है बिटवा।